हाँ जी, तो नेक्स्ट मैंने इशारा किया क्रंच ऑफ फेयर की साइड, जिसको ट्राई करने का मेरा काफ़ी ज़्यादा मन था। बट यार इन्होंने तो मेरा ऑर्डर प्रिपेयर करने में 35 टू 40 मिनट्स ही लगा दिए। खैर खैर, मैंने मंगाया था पेपर पनीर चिमनी कॉर्न एंड इट वाज पैक्ड विद फ्लेवर्स। इसमें था पेपर पनीर, ब्लैक ऑलिव्स, हैलोपिनो, रेड पेपरिका मिक्स विद तंदूरी सॉस। एंड इसकी फर्स्ट बाइट लेते यार मज़ा ही आ गया। एंड इसका जो कॉर्न है ना, ये एक ब्रेड है जिसको हम सॉस के साथ डिप करके भी इंजॉय कर सकते हैं। एंड ये भी टेस्ट में काफ़ी ज़्यादा फ्लेवरफुल था। बट यार ये मुझे प्राइस के अकॉर्डिंग क्वांटिटी वाइज थोड़ा कम लगा। बट ओवरऑल मैं इसको रेट करना चाहूँगी 9 आउट ऑफ 10। बाय बाय, हैव अ नाइस डे।